ये गाइस आज हम चिकन बना रहे हैं। देखिए चिकन बनाया हमने काफ़ी ग्रेवी वाला, साथ में बनाई हमने चटनी, हरी मिर्ची, पुदीना और दही डाला है इसमें। देखिए इसमें पाउडर मिर्ची नहीं डाली है हमने, सिर्फ हरी मिर्ची और धनिया। और ये बहुत ही लाजवाब बनी है ये, इसको टेस्ट भी काफ़ी है। तो साथ में खाने वाले हमारे ये व्यक्ति हैं जो आने वाले वक्त में भी खाएंगे और आज भी खा रहे हैं। इसको भी ऐड करना।